Yeah, yeah. This is Lower Kohistan, a very undeveloped site at KPK, and these are the inhabitants of Ranolia and dubair. These people have to cross miles to reach their home. This journey is habitual for these people. No route, no transportation system. These people are struggling since 2022 for इधर आ जाएं आप। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है जनाब, कैसे हो? बिल्कुल आपकी दुआ है जी, इस हालत में है आप देख रहे हैं। जिस तरह 2022 का सैलाब हुआ था मेला जिजाल और दुबेर और रानोलिया में, वो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से जो अजाब था हमारे ऊपर मुसल्लत हुआ, बारिशों की वजह से और पीछे ग्लेशियर जो पिघले थे उसकी वजह से सैलाब ज़्यादा हो गया। लेकिन इस मरतबा की गफलत मुआवड़ा वालों की है कि पीछे टीमों ने जमा किया हुआ है और जमा करके बग़ैर इतला के वो छोड़ देते हैं। आप लोगों को दिखा सके कि जिस तरह पहले यहाँ पर रोड वगैरह सारे गए थे, लोग पहाड़ों के ऊपर से जा रहे थे, ठीक उसी तरह लोग जो है मुतासिर हो गए हैं। पहाड़ों के ऊपर से अपने बीमारों को, अपने मरीज़, अपने जो राशन है पहाड़ों के ऊपर से लेकर जा रहे हैं। हकाम वाला से फिर भी हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि खुदारा दुबेर टीम जो है उसके ऊपर नोटिस लें कि जितना पानी वो जमा उधर करते हैं बग़ैर इतला के छोड़ देते हैं, वो पटन की तरफ उसका रुख करें, नहीं तो नाला इसी तरह खुला छोड़ दें ताकि इसका कुछ हल निकले। अभी हम लोगों ने सुना है कि 2-3 गेट खोल दिए और 1-2 गेट जो है वो बंद है। अगर वो गेट खुल गए तो जो और थोड़े बहुत रास्ते हैं वो भी चले जाएंगे। ये आप क्या कर रहे हैं? ये हमारे जो इधर SRSB ने एक चेयर लिफ्ट लगाया हुआ था, तो इस साइड भी सैलाब आ गया है, यानी लोग जो है वो बिल्कुल अभी यानी बंद है। तो नाले इस साइड है तो हम इसको अभी थोड़े से पत्थर डालकर नाले को यानी उसका रुख दूसरी तरफ मोड़ना चाहते हैं, लेकिन कोशिश कर रहे हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मदद करे। अच्छा, शुक्रिया, मेहरबानी। शुक्रिया। बता दीजिएगा। इधर आ जाएं आप। अच्छा बताएं, आपका नाम क्या है? सलाउद्दीन खान। तो आप किधर से आ रहे हैं? अब मैं उधर से आ रहा हूँ। उधर से आ रहे थे? हाँ। अच्छा, तो किधर जाना था आपको? बाजार को। तो रास्ते का बताया ना अभी आप। रास्ता, सारे रास्ते बहुत ख़राब हो गए, सैलाब ने ढह के ले गए सारे रास्ते। अच्छा, और कोई रास्ता नहीं है। तो आपके गांव में ये चेयर लिफ्ट ही लगी है बस?
हाँ सिर्फ ये लगी है बस। तो ये भी काफ़ी ख़राब है, क्या हो गया इसमें? ये पता नहीं, ये भी पहले से भी इस तरह ख़राब है। तो आना जाने में तो काफ़ी दुश्वारी होगी आपको। हाँ बहुत दुश्वारी होती है। अच्छा, तो आप पढ़ते हो हाँ कौन सी क्लास? 7।